हेलो फ्रेंड्स, श्रेया फैशन में आपका स्वागत है। आज हम आपको बाइंडर फुट का यूज करना बताएंगे। ये बाइंडर फुट है, ये मशीन के साथ में नहीं आया। यदि आपको ज़रूरत है तो आपको अलग से खरीदना होगा। किसी भी फैब्रिक के किनारों पर पट्टी लगाने के काम आता है। इसे एजर फुट भी कहते हैं क्योंकि किसी भी कपड़े की एज को बांधने के काम में आता है। इसके लिए हम आधा इंच की पट्टी लेंगे। ये पट्टी बाजार में रेडीमेड भी मिलती है और आप घर पर भी कपड़े से काट कर बना सकते हैं। पट्टी को हम यहाँ आउटर साइड में यहाँ रखेंगे और मेन फैब्रिक को हम ये दोनों प्लेट है इनके बीच में रखेंगे। इस पट्टी को लगाने से पहले हमने इसको तिकोना काट लिया है। आप चाहे तो इस पट्टी को प्रेस करके फोल्ड कर सकते हो ताकि आसानी से लग जाए। हमने इसको प्रेस करके फोल्ड कर लिया है। आप सुई से इसको लगा सकते हो, थोड़ा इसे धकेलिए सुई से। मेन फैब्रिक हम इन दोनों प्लेट के बीच में लगाएंगे। अब हम इस बाइंडर फुट को लगाएंगे। अब हम फुट लिफ्टर को ऊपर उठाएंगे और लीवर को दबाएंगे। ये हमारा प्रेशर फुट बाहर आ गया। अब मेन फैब्रिक को लगाएंगे इन दोनों पत्तियों के बीच में। ये देखिए, यहाँ पे हम मेन फैब्रिक को रखेंगे। अब हम मशीन की सेटिंग करेंगे। स्टिच लेंथ डायल को हम 1 से 3 के बीच में रखेंगे। पैटर्न सेलेक्टर डायल को जिगजैग सिलाई पर भी रख सकते हैं। अभी हम नॉर्मल सिलाई ए पर ही रखेंगे। थ्रेड टेंशन डायल को हम 3 से 6 के बीच में रखेंगे। अब हम इस पट्टी पर लगाकर आपको बताते हैं। अब हम पैटर्न सेलेक्टर डायल को जिगजैग सिलाई पर रखेंगे।
ये देखिए हमने बाइंडर फुट से कपड़े पे पट्टी लगा दी है और ये नॉर्मल स्टिच है और ये जिगजैग स्टिच है। जिगजैग स्टिच पर ये डिजाइन और भी ज़्यादा अच्छी लग रही है। आप अपनी ड्रेसेज में जैसे कि बच्चों की फ्रॉक के बॉटम में लगा सकते हो, बेडशीट में किनारी में लगा सकते हो, तकिए कवर में, कुशन कवर की किनारियों में, और भी जैसे अम्ब्रेला कटिंग सूट के नीचे बॉटम में भी यूज कर सकते हो। इस तरह से बनाकर आप अनारकली के सूट वगैरह में भी आप बॉटम में इस तरह की पट्टी लगा सकते हो। फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को दबाना नहीं भूलें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स।